टमाटर पता है 200 रुपये केजी है, मैं 50 का लेके आया। मुझे हंसी आ रही है किस आप खड़ा था ना, ये दिखाओ नहीं ठीक है, मतलब ये सिस्टम में देखो दिखाओ आप लोग हंसी आ रहे हैं इसलिए क्या मतलब के पास मतलब हैंड ओवर दे दिया था ना तो चला रहा है ये ओवर दे दिया लेकिन और हैंड ओवर दे दिया वो किसी ने भी नहीं आया था अंदर तो बाहर आया और क्या कर रहा है सबका भी नहीं है असल तो आर्टिकल की मुझे तो पता ही नहीं था क्या है आर्टिकल, मतलब वो ऑक्सीजन की वो पता ही नहीं, अब तो पता हो गया मतलब पहले तो हवा में चेक करता था ना सिंदर के टाइम पे तो हाँ है बोलता था, अब तो अच्छे से चलता है सामान कौन हो जाता है वही मशीन कहाँ है वो एक कहाँ से लाए वो और प्रोसेस भी लाए पता है। हेलो अंडा करी। आज इमरान ने भी मेरा हाथ का अंडा करी खाएगा। गर्म है, गर्मी है। कुछ खाया आपने आके? तो चाय और वो खाया ना क्या और वो क्या बोला इसलिए तो आप नहीं सोया? तो 5:30 बजे उठ गया था, कपड़ा धोया अरे वो 5 बजे तक सोना है इसलिए आपने 5 बजे उठ के दोबारा। अरे वो मुझे कॉल किया फिर मैं उठ गया, फिर अरे बीच में वो डिस्टर्बेंस कभी घूम आ रहा है जा रहा है डिस्टर्बेंस हुआ ना। अलग अलग टाइमिंग होता है ना, तो जब फ्री मिलेगा कॉल करेगा। बोला 2 मिनट के लिए कॉल करा, मैंने बोला मेरे को क्यों उठाया, बोलता है ये तो काम है मेरा, आराम से सो रहा है और मैं यहाँ पे। तो आप भी बोल सकते हैं ना कि मैं आप जब उठेगा मैं तो सोएगा, डिस्टर्ब मत करो। बोलता है वो नहीं उठाना है। वो नॉर्मल नहीं हुआ मैं तुम्हारे साथ जा रहा है वो चलिए है तो अच्छा से ना जैसे को जल्दी जाए कॉल कर देना वाह खत्म है आइए और क्या अभी जाएगा मुझसे हम लोग ऐसे नहीं जाना है ना उसमें से साथ जाएगा कब ये तो आओ ना मुझे देखा मुझे ना ये होगा 3 से पे ये है तो आओ ना तो क्या लोग कर जाने पड़ेगा पूरा अपने दोस्त के साथ जाने को जाएगा, लड़के लोग के साथ जा रहा है ना कौन वो, तो मैंने बोला मैं भी जाएगा लड़के लोग के साथ। कोई लड़की है तुम्हारा उधर, ऐसा बोल रहा है, हंस रहा है, तुम्हारा दोस्त तो इधर ही है किसके साथ जाएगा, हंस रहा है। अच्छा घर पे नहीं है? मेरा बहन लोग एक 2 बहन था, एक तो यूके में है और एक तो बात नहीं करता मुझसे, तो कोई और तो है ही नहीं, सबका शादी हो गया, कोई दोस्त ही नहीं है पता है। ठीक है क्योंकि अलग अलग कॉलोनी होता है ना। सब पता नहीं कहाँ शादी करके कहाँ भाग गया, ये उधर किसके साथ जाएगा सब होता है। तो आप लोग आना अच्छा होएगा। ये मिल जाएगा आज का स्पेशल। ये बहुत शर्मी लगता है, कलर की है ठीक है। ऑलरेडी बुक्ड। Pasta का अंडा करी पोटैटो ज़्यादा हो गया। आप लेके आए ना इतना पोटैटो पोटैटो तो यार कैसा हो गया होगा।
यमी यमी। टेस्ट करो, टेस्टिंग। टेस्टी है। अंडा भी खा लो। मैं नहीं खाओ ना, वो एक ही तो दिया है। अभी रोटी क्यों, चावल है, आ जाओ। कल्पना का फेवरेट करें। थोड़ा आ जाओ। ऐसा बनाया बहुत बढ़िया, टेस्टी। कितना साल से खा रहे हैं? कितना साल से खा रहे हैं? छोटे में खाता था, फिर उसको बंद कर दिया। घर में 1-2 में था, 8वीं स्कूल में पढ़ता था। मम्मी बनाते हैं। फिर मेरे को याद आया, हमने नहीं यहाँ पे बनाया है, गली में आके। वाह, मम्मी का बेटी। एक दिन ना फिश ला के बनाई है। फिश पसंद नहीं है। अरे मेरे को जिस दिन फूड पॉइजनिंग हो गया, इसलिए मैं अच्छे से बनाई है, और कहाँ से वो भी लेगा? अच्छे से। पहले देखना पड़ेगा, यहाँ पे तो पता नहीं कहाँ है, दुकान ही नहीं है। उसका दुकान नहीं तो दिखा। हमारा सीईओ आता है ना, सीईओ के साथ जो लड़का आता है, वो बोलता है यहाँ से मत ले लो फिर। गंदा है बोलते हैं, शायद अच्छा नहीं है। यहाँ पे रिवर भी कहाँ है ना, कहीं नहीं। इसलिए मेरे को याद आया, कुछ नहीं हुआ था। मैं अब नोएडा में था ना, यहीं पे खाया। नवादा। चावल नहीं देती, सारा सब्जी। मेमोरी में जब हम हमारा वीडियो देखना है तो नीचे पे जाना, जाकर देखें मेरा ये वीडियो हमारा जो भी वीडियो है। सब डाला है आपने, वीडियो में देखते हैं। तो हम यहाँ हम लोग गया ना, तो मैंने एडिट नहीं किया। बस मशरूम से पिला हो रहा था। उस दिन हम जगह में खा रहा है, कहाँ पे? लाइट चला गया था ना चाइनीज वाले ने। वो भी डाला। वो चावल डालो ना। मम्मी को बोलूँगी कि मैंने ऐसा बनाया था, कभी छोटे वाला। वीडियो भेज कर भेज दो। वीडियो खींच कर भेज दो, कुछ नहीं होगा।
छोले खाता है, छोले छोले हैं मेरे पास, एक दिन बनाएंगे। वो रखा है ना, मैंने लाया था कल, बनाया नहीं, एक ही बार बनाया। छोले भटूरे छोले मतलब जो कुछ सब्जी बनाता है वो चना होता है ना, हाँ, मोटा वाला, वो है आलू, आलू से वो रो बनाता है ना, बॉईल रो करता है। खाता है। मुझे पसंद नहीं है, आपको पसंद नहीं है? पहले खाया था, आंटी कर रहा था। अच्छा है, वो बहुत प्रोटीन होता है उसमें। हम तो वो बॉयल करके सब्जी डाल दूँ? डालो ना। आपके लिए वो कल के लिए भी रख देना, दिन में खा लेना। फिर क्या है, अभी सब खा सकते तो सब खा। लास्ट महीने का मैंने रोस्टर चेक नहीं किया, तो मेरा पैसे 2 दिन का एब्सेंट डाला हुआ है, इसके पैसे काट के अभी वो मेरा कॉम्बो डाला है ना 2 दिन का, अच्छा वो क्या है क्योंकि मैंने दवा पहनी था, उसमें तो कॉम्बो डाल दो, मैं उस महीने जो बचेगा ना वो अच्छे से देखा। उसमें का टाइम 2 दिन को ना, अभी वो उसमें का नाम आ रहा है, तो उसमें जब मेरा नाम आएगा वो होता है ना ऊपर, तो वो नहीं कर पा रहा है, उसके बाद मेरा नाम आ जाएगा, वो बता देंगे आपको। तो मैंने जो पर्स था वो उससे आगे था, उसका दोनों कॉम्बो डाला है, तो मेरा उसमें था, उसमें मेरे छुट्टी हुआ 1 दिन बाकी है, वो बोलने लगे वो पैसे देना पड़ेगा ना। नहीं, आपने बोला मुझे कब बात हुआ, आपने कब बोला कि उसने बोला नहीं? फर्स्ट डे में पैसा देगा, सेकंड डे में बोला उसने मुझे देगा, तो थर्ड डे में बोल रहा है वो मैंने ऑफ दे दिया, मेरे कॉम्बो डाल दिया, आज ही बात हुआ। आपने कैसे बोला? मैंने कहा कि आपने तो मेरा अपडेट नहीं किया, वो दिन का कॉम्बो डालने के लिए बोला था, उसने बोला मेरा नाम नहीं है, मैंने उसने बोला कि आपको वो पेंडिंग है, ठीक है सर। फिर तो उसने बोला कि मैं अपने हिसाब से दे दूँगी, तो मुझे परेशान मत करवा सकता, वो अब नेक्स्ट मंथ क्या करेगा, तो अब दे देगा बोला ना, क्योंकि परेशान नहीं करेगा, कल परसों बोला कि नहीं आपको बोल रहा है कि वो आपने दे दिया, मैं कॉम्बो डाला है तुमने, पुलिस ने बोला नहीं पता तो हाँ वो तुम तो क्या करना है ना। अब बोला दे देगा, तो मैं बोलूँ ना, उसने कॉम्बो डाल दिया, मतलब 2 दिन को हो गया, खत्म हो गया, बस इसमें जो 3 डेज रहता है वो तो बोलेगा ना कि 3 डेज बचा है, मैंने निकलने का। ओके तो बोलेगा कि मेरे को नहीं पता, बोला तो उसका पीछे ही रहेगा। मेरा दोस्त बोल रहा था कि आज करता है, मेरा सदर हो गया, अब बताओ ऐसे बोलता है, और वो स्टार्टिंग से जान मुझे पड़ रहा है, तो भाई ये क्या कमी है, क्या बताओ ना। और उसको पता है ना कि ये बोला आपने जैसे अभी मुझे आया, मुझे मारा काट रहा है, उस सारे मुझे देखो ना, काट दिया, बोला भाई मुझे बाहर काट के बोला यूज़ नहीं इसमें काट दूँगा, आप बोल रहे हैं मैं काट बोलने नहीं मारा है, सारे मुझे वाला दिया उधर मुझे है ना, मारा है ना, आपको रोज क्या करते हैं? वो तो मारा वाला कुछ नहीं करा, वो मैंने दोबारा लगा तो सारे देखा तो काट लिया हुआ, अरे कुछ नहीं बोलेगा कोई बात कुछ नहीं है, कुछ नहीं ये मैंने बताया मैं तुम्हें मुझे लेकर चलूँगा, मुझे तुम्हारे को बताना है, बताया बताया कि कुछ नहीं है। अभी बता आपको बता उसने कुछ डाला है, मैं कुछ नहीं डाला है, अगर मैं आपने डाला है पर कुछ नहीं डाला है, चल चल मैं उस टाइम डाला था, बच्चे को कुछ नहीं डाला है, आज तो मेरा मुझे नीचे नीचे आज आप नहीं सकता है, आज मेरा मैं कैसे होगा मैं क्या हुआ मुझे पता है कि मेरा नहीं होगा नहीं आ रहा कुछ ना मुझे पता है मुझे बाकी बात है और मैं मेरे से बात बोल रहा हूं कुछ मामला रहा हूं ये सब बोल सकते हैं हां मुझे चला है ना मामला नहीं चला ना नहीं बोल रहा है मुझे पता है मुझे कुछ नहीं है नहीं तो फिर बात कोई नहीं इसे बोल वो नहीं नो दम हो गया जाओ क्या हो गया रमेश सर को सुन खुशी करता है कुछ बोलता नहीं है बदतमीज से बात किया बोलते सिस्टर से। हाँ क्यों इतना गाली दिया है सब बोला सिस्टर को ठीक है जाओ बाय बाय बाय।